कई बेपियनी जहर महुआ थावत नईखे, दिल से जाए न तो हर याद हो। कई बेपियनी जहर महुआ थावत नईखे, दिल से जाए न तो हर याद। आकाश बाबा, हेलो जी भैया। आकाश बाबा, आपका सैड सॉन्ग आया है, एकदम दिल को झकझोर दिया। वाह, बहुत बहुत धन्यवाद। और सबसे पहले अपना बड़े भैया चंदन भैया के हम प्रणाम करते हैं। इतना अच्छा आवाज लेके कहाँ रहता नहीं आकाश बाबा, रौरा के प्रचार होके के चाहिए, नील कमल सिंह से आवाज मिलेला रहो। अरे सब भगवान की कृपा बा और आप जैसन बड़ भाई लोग के आशीर्वाद बा कि हमारा पर आशीर्वाद ही तरह बना रहे आप सबके। और एकदम रहना, एकदम अब ड्यूट गाना मिली बढ़िया बढ़िया लोग के संगे गावे खातिर। हम अपना चैनल पे इंटरव्यू कर रहा बनी गाना के जी। हालांकि हमने के चैनल अभी नया नया बात, तो उतना ज्यादा गाना के व्यूज नहीं के। इंस्टाग्राम पे अभी गाना आयल नहीं के बाबा। इंस्टाग्राम पे आई तो लोग खोज रहा बा रील बनावे खातिर। इतना बढ़िया एक लिरिक्स बा, इतना बढ़िया आवाज राउर बा कि काम करे में मजा आ गई। हालांकि एक्टर तो हम है ना, लेकिन फिर भी दिल के फीलिंग जाग गई रहे। अरे बहुत अच्छा रहुआ एक्टिंग कर हम गाना ही। और हमारा तो पता भी ना रहे कि मतलब कब स्टूडियो के चल ही रहे। जब वीडियो पब्लिकली गाना चाहता नहीं कि बिना म्यूजिक के लोग सुने आकाश बाबा के मुंह से शुरू के लाइन। जी जी बिल्कुल। कि प्यार कहते हम पछतानी, लोग कहे कि पगलातानी, का मिलल हमके कहके बर्बाद हो। कई बेपियनी जहर मौत आवत नईखे, दिल से जाए न तो हर याद हो। कई बेपियनी जहर मौत आवत नईखे, दिल से जाए न तो हर याद हो। एकदम आकाश बाबा ताली बजावे के मन करता रहा खातिर। यही के चलते जौन भाई गाना पे हम काम करे ला तैयार भइलनी। इतना सुंदर आवाज बा, पब्लिकली बातचीत होता। देखी बढ़िया बढ़िया लोग जौन बा, थोड़ा बहुत नाम हो जाता था, आज छोटा कलाकार के सहयोग नहीं के कर। आकाश बाबा से आप लोग ट्वीट कराइए, हमको पूरा उम्मीद है कि आपको लगेगा कि नील कमल सिंह का ही आवाज है। आकाश बाबा कहाँ रहते हैं ये बताइए। हमारे गांव पड़ी बक्सर में ब्रह्मपुर एगो जगह बाटे जहाँ बाबा बरमेश्वर नाथ के नगरी है। हम वही जगह के बानी और हम रही पटना में रहे नहीं जी। तो बाबा कहे को गाना अभी तक गौले बनी, अभी तक कहीं से कोनो सपोर्ट ना मिलल। हम बिना हम गाना सुन ले, हम तो पहचानत ना रही, फिर भी गाना हमरा इतना चला गल कि कहनी की सर से कि फर्स्ट म्यूजिक में ये गाना है, जाके इस गाना को सुनिए। चोली चड्डी वाला गाना तो सुनिए रहा है समाज में लोग, लेकिन बढ़िया गाना जो देता है, आवाज भी बढ़िया, अश्लील नहीं गाते ना गावे नहीं बाबा आकाश बाबा ना अश्लील ना गैला भैया। हम जब मतलब कि हम कोनो भी गैला तो पहले अपना घर परिवार के सुनाइला, ओकर बाद ही मार्केट में रिलीज करीला। का कहीं ये सब चीज के कोनो मोले नहीं के रह गई पटना में या बिहार के लोग के पास कि कोई गाना अपन कैरियर दांव पे लगा के भी बढ़िया गाना गावता, ओकरा बावजूद भी लोग सुनत नहीं के। फर्स्ट म्यूजिक पर ही गाना बा, और अभी बहुत सारा गाना राउर लेहल जाई, समझ नहीं। जैसे कि सर से बात वही रहे, अभी बहुत सारा काम करे के बताए। ई जोन बा आकाश बाबा है, बड़ी शानदार गाना गाते हैं। और कितना दिन से गाओ तीन बाबा? हमारे गाँव बहुत दिन हो गए। हम 2011 में एगो यूपी में एक बहुत बड़ा कार्यक्रम होला, गढ़ा महोत्सव जना में भोजपुरी के सब लोग रहेला वो कार्यक्रम में। और ओकरा में राउंड चलेला कि कौन राउंड में कितना दूर तक जाता है, उनमें हम विनर रही। ओ में के विनर नहीं रुआ जी, गढ़ा महोत्सव के फिर दीदी भी। चलिए अच्छा बाबा, आप हमारा चैनल पे आए हैं, अब बराबर अब आपका इंटरव्यू वीडियो आते रहेगा, जाते रहेगा, लोग अब थोड़ा सा जानेगा बाबा आपको, ठीक है? एकदम, आप हमारे बड़े भाई हैं, आप जब आदेश कीजिएगा, आपका लक्ष्मण आपके लिए खड़ा है। नहीं मिल के इंस्टाग्राम पे आता है ये गाना, एक दो दिन में तो मिल के बनाते हैं ना रील, इस पे चौकस 10-20 को 50 को लड़की सबके। एकदम। चलिए बाबा, ये बातचीत को रिकॉर्ड करके आपका पब्लिक आपको आप सुनेगा, इस गाना को आपके मुंह से भी सुना है, वैसे भी मैं कई जगह इसका कटिंग डाला हूँ। बड़ी अच्छा गाना बाबा गाए हैं, दिल एकदम खुश हो जाएगा गाना सुन के। ठीक है बाबा, जय हो बाबा, जय हो। ऐसा गाना है, कहाँ दुआ करी कहाँ फरियाद हो,
कई बे पियनी जहर महुआ तावत नईखे। है दिल से जाए ना तो हर याद हो, फर्स्ट म्यूजिक पे आया है। इस इंटरव्यू में भी मैं लिंक डाल दिया हूँ। तो मतलब ऐसे सिंगरों को जब आप नहीं सुनिएगा तो ये भी ढोड़ी उठाओ चोली सरकाओ गाएगा ना, क्या करेगा? सिंगर है, इतना सुंदर आवाज लेके बैठ, आखिर इससे अच्छा आवाज ना पवन सिंह का तो नहीं बोलेंगे, ना खेसारी है, ना नीलकमल का है। एक बात जान लीजिए, पवन सिंह तो खैर इकलौते शख्स है, उनका तो कॉपी ही नहीं है, इससे बढ़िया नहीं। लेकिन एडवर्टाइजमेंट नहीं होता है, फेम नहीं मिलता, लोग सुनता नहीं, लोगों के दिमाग में यार मेरा गाना है, मैं काम किया हूं इसमें, आकाश बाबा ने इस गाना को गाया है, जाके सुनिए। फर्स्ट म्यूजिक पे लिंक दिया हुआ है। एक बार फिर से इंस्टाग्राम पे आने में थोड़ा अभी लेट हो रहा है, मेरे इंस्टाग्राम पे ये गाना है चंदन उपाध्याय 6390, वहां से जाके आप इस गाना पे रील बना सकते हैं, दिल को झकझोर देगा। सुनिए जाके गाना को, अच्छा लगेगा। बहुत बहुत धन्यवाद, लव यू।